स्वागतम दोस्तों आपके अपने YouTube चैनल फार्मा संज्ञान में। आज की वीडियो में हम जानेंगे कफ के दौरान ब्राइट रेड ब्लड आना या फिर खांसते समय बलगम के साथ में ब्लड आना, इसके क्या कारण होते हैं, क्या सिम्टम्स होते हैं और इस कंडीशन में क्या क्या ट्रीटमेंट दिया जाता है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, जब किसी व्यक्ति को बलगम के साथ में या फिर खांसी के साथ ब्लड आता है तो यह कंडीशन हेमोप्टाइटिस कहलाती है। मतलब हेमोप्टाइटिस एक प्रकार की एक रोग है जिसमें खांसते दौरान या फिर बलगम के साथ में ब्राइट रेड ब्लड आता है। इसके अगर कारण की बात करें कि इसके क्या क्या कारण हो सकते हैं, तो सबसे पहला कारण है क्रोनिक ब्रोंकोटाइटिस। क्रोनिक ब्रोंकोटाइटिस जिसमें उसकी श्वास नली में कोई इन्फेक्शन है, जैसे लैरिंजाइटिस या फिर फेरिंजाइटिस, जिसमें किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शन हो गया है, उसकी वजह से भी ब्लड आ सकता है। या फिर क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज, यह एक प्रकार का रोग है। इसकी वजह से भी कभी कभी देखा गया है कि खांसते समय कफ के साथ में थोड़ा ब्लड आता है। या फिर उसके लंग्स में किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शन हो गया है जिसकी वजह से भी ब्लड आ सकता है। और निमोनिया, कई बार ऐसा देखा गया है किसी को निमोनिया होती है और जब वह बहुत खांसते हैं तो उस दौरान भी थोड़ा ब्लड आ जाता है। या फिर ट्यूबरकुलोसिस, ट्यूबरकुलोसिस जिसमें फेफड़ों में काफ़ी इन्फेक्शन हो जाता है, उस दौरान भी कभी कभी खांसते समय बलगम के साथ में थोड़ा ब्राइट रेड ब्लड आता है। या फिर किसी व्यक्ति को कोई चोट लगी है जिसके कारण उसकी बलगम में ब्लड आ सकता है। अब हम जानते हैं कि जो कंडीशन होती है हेमोप्टाइटिस, इसके क्या क्या सिम्टम्स होते हैं, कैसे हम पहचान सकते हैं कि हमें हेमोप्टाइटिस रोग है। तो अगर इसकी सिम्टम्स की बात करें तो सबसे पहले इसको जो सिम्टम्स है वो है कफ के साथ ब्लड आना, मतलब खांसते समय बलगम के साथ या फिर खांसी के साथ में ब्राइट रेड ब्लड आना। और दूसरा इसका जो सिम्टम्स है वो है चेस्ट पेन, खांसते समय सीने में दर्द होना और उसका वजन कम होना, वजन के साथ साथ उसे बुखार रहना और सांस लेने में तकलीफ होना। ये कुछ कारण हैं जिससे हम पता लगा सकते हैं कि उसे हेमोप्टाइटिस है। अगर इसकी ट्रीटमेंट की बात करें तो ऐसे व्यक्ति को दोस्तों सबसे पहले जो खांसी में ब्लड आ रहा है उसे रोकने के लिए उसको टैबलेट, एथाम्प्सिप टैबलेट, जिसमें इथामसेलेट पाया जाता है, यह टैबलेट आप सुबह शाम उस व्यक्ति को दे सकते हो। या फिर दूसरी टैबलेट टेक्साकाइन, जिसमें ट्रिनास्मिक एसिड पाया जाता है, यह टैबलेट भी आप उस व्यक्ति को सुबह दोपहर शाम एक एक टैबलेट दे सकते हो। इसके साथ ही आपको टैबलेट लिम्सी, जिसमें विटामिन सी पाया जाता है, यह टैबलेट भी आप उस व्यक्ति को दे सकते हो। अगर इनसे भी ब्लड कंट्रोल ना हो तो आप इंजेक्शन, जिसमें इथामसेलेट 2 ml का इंजेक्शन भी ऐसे पेशेंट को आप दे सकते हो। और दूसरी जो इसका ट्रीटमेंट है वो है उस व्यक्ति को कफ रोकने के लिए, उसकी खांसी को कंट्रोल करने के लिए एंटी कफ सिरप या फिर एंटी कफ टैबलेट आप उस व्यक्ति को दे सकते हैं। जैसे सिरप एलेक्स, जिसमें डेक्स्ट्रोमेथार्फिन, क्लोरोफेनेरामाइन मैलेट और फिनाइलनेफ्रिन होता है। जब व्यक्ति को सूखी खांसी आ रही है उस दौरान आप व्यक्ति को यह सिरप दे सकते हैं। या फिर अगर व्यक्ति को कफ के साथ में खांसी आ रही है, खांसते समय उसको कफ आ रहा है, उसके लिए उसे सिरप गिलनटस, जिसमें गुआफेंसन, डेक्स्ट्रोमेथार्फिन हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड और क्लोरोफेनेरामाइन मैलेट पाया जाता
है। इस साल्ट का सिरप आप उस व्यक्ति को दे सकते हैं। या फिर उसको कोई एंटी कफ टैबलेट, जैसे टैबलेट कफ क्यू या फिर ली कफ, ये टैबलेट्स भी उस व्यक्ति को दे सकते हैं, जिससे कि उसकी जो खांसी है वो आना बंद हो जाएगी। और हम दोस्तों अब बात करते हैं, जो ब्लड आ रहा है वो एक इन्फेक्शन की वजह से उस व्यक्ति की खांसी में ब्लड आ रहा है। तो इस इन्फेक्शन को कम करने के लिए आप उस व्यक्ति को इंजेक्शन मोनोसेफ SV, जिसमें सेफिट्रिक्सोन 1 ग्राम एंड साल्वेक्टम 500 mg पाया जाता है, यह उस व्यक्ति को IV सुबह शाम दे सकते हैं। अगर इस ट्रीटमेंट से भी उस व्यक्ति को आराम नहीं मिलता है, मतलब आपने जो मोनोसेफ इंजेक्शन दिया उसके बावजूद भी उसकी खांसी में ब्लड आ रहा है, या फिर तो इंजेक्शन काम काल्मपोज 5 mg या फिर इंजेक्शन फॉर्टविन, इन दोनों में से एक इंजेक्शन आप उस व्यक्ति को दे सकते हैं। जो इंजेक्शन काम्पोज 5 mg है, यह इंजेक्शन आप 2 डिवाइड करके 2 विभाजित मात्राओं में उस व्यक्ति को दे सकते हैं। या फिर इंजेक्शन फॉर्टविन, जिसमें पेंटाजोसिन लैक्टेट पाया जाता है, यह 30 mg उस व्यक्ति को इंट्रामस्कुलर लगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने YouTube चैनल फार्मा संज्ञान को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें। इसके साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपके पास नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।